अभी हाल ही में मुझे बहुत जबरदस्त जुकाम हो गया। ऐसा जुकाम मेरी जिंदगी में मैंने कभी एक्सपीरियंस नहीं किया था। नाक बिल्कुल सूख गई थी, सर भारी था, हाथ पैरों में दर्द, हल्का हल्का बुखार। एक कटोरी दही में लगभग आधा चम्मच के करीब काली मिर्च, थोड़ा सा सौंठ पाउडर और जरा सा गुड़ मिलाकर मैं जब लेने लगा तब मेरी मम्मी कहने लगी और भी ज्यादा बीमार हो जाएगा। पर मैं आपको बता दूं, नए जुकाम यहां तक कि पुराने नजले, दोनों ही कंडीशन में ये नुस्खा बहुत ज्यादा इफेक्टिव है। पर ध्यान रखें, दही ठंडा और